दोस्तों आज हमने बनाई है पुदीना और चिब्बड़ की लाजवाब देसी चटनी। इस चटनी को दोस्तों आप मखनी और पराठा के साथ, अपने दोस्तों के साथ या अपने मेहमानों के साथ इस चटनी का एंजॉय कर सकते हो। इस चटनी का टेस्ट दोस्तों बहुत अच्छा है। आपके जो दोस्त है उंगलियां चाटते रह जाएंगे। एक बार ज़रूर अपने घर पर यह चटनी बनाकर देखें, आपको बहुत पसंद आएगी। दोस्तों पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। हेलो फ्रेंड्स, मोटिवेशन लाइफ चैनल में आपका स्वागत है। हमने लिया यहाँ पर दोस्तों हरा पुदीना फ्रेश वाला। उसके बाद दोस्तों हमने लिया यहाँ पर चिब्बड़। आप दोस्तों मुझे पता नहीं क्या बोलते हैं, हम इसको चिब्बड़ या खखड़ी के नाम से जानते हैं। इसके बाद नेक्स्ट हमने लिया है दोस्तों छिला हुआ लहसुन, सूखी हुई लाल मिर्च और हरी मिर्च और कुछ प्याज छिला हुआ। दोस्तों इस पूरी सामग्री को हम मिक्सी के अंदर भी ग्राइंड कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों यह जो सामग्री है मिक्सी के अंदर ग्राइंड करने के बाद इसका जो टेस्ट है वो बढ़िया नहीं आता। इसलिए दोस्तों हम मिट्टी की जो ओखली है इसके अंदर सबसे पहले जो सूखी हुई हमारी लाल मिर्च है उसको हम बारीक रगड़ लेंगे, ग्राइंड कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों इसमें हम थोड़ा सा नमक मिला देंगे, जिससे यह जो सूखी हुई लाल मिर्च है वो आसानी से ग्राइंड हो जाएगी। और इसके अंदर थोड़ा सा हम पानी भी डाल देंगे ताकि यह बहुत ही जल्दी ग्राइंड हो जाए। दोस्तों जिस तरह से देख रहे हैं हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं, फिर इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। तब तक दोस्तों हम चिब्बड़ को छील कर बारीक टुकड़ों में कट कर लेंगे। दोस्तों जब हमारी लाल मिर्च इस तरह से पतली पेस्ट बन जाए, उसके बाद हम नेक्स्ट जो हमारी सामग्री है हरी मिर्च, लहसुन, प्याज डाल के हम इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। इसका फिर हम पेस्ट टाइप बना लेंगे। लाल मिर्च, हरी मिर्च, लहसुन और प्याज का जब इस तरह का पेस्ट बन जाएगा, उसके बाद दोस्तों हम इसके अंदर जो कटे हुए हमारे छील के रखे हुए जो चिब्बड़ है वो इसके अंदर डाल देंगे। फिर हम उसको फिर अच्छे से रगड़ लेंगे और ग्राइंड कर लेंगे। दोस्तों इस तरह से पेस्ट बनने के बाद हम इसके अंदर जो हरा पुदीना है उसके पत्ते पत्ते कट करके डालेंगे। जो मोटी टहनियाँ वो नहीं डालेंगे, क्योंकि वो रगड़ने में थोड़ी मोटी रह जाती है और खाने में टेस्ट नहीं आता। इस तरह से दोस्तों पत्ते डालने के बाद हम फिर इसको अच्छे से रगड़ देंगे और इसको मिक्स कर देंगे। यह चटनी दोस्तों गर्मी में बहुत अच्छी है, यह ठंडी भी है और यह खाने के लिए बहुत टेस्टी बनती है। तो दोस्तों आप इस चटनी को घर पर बनाइए और अपने दोस्तों के साथ सर्व करिए। तो इस तरह से दोस्तों आप देख सकते हो हमारे पास चटनी बन के तैयार है। तो दोस्तों हमने चटनी बनाई और हमारे मेहमान तो चटनी के साथ पराठा खाने आ गए हैं। आप भी चटनी बनाइए और आप भी अपने दोस्तों को बुलाइए चटनी और पराठा खाने के लिए। अगर दोस्तों आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और साथ ही साथ हमारे चैनल पर अगर आप नए आए हो तो इस चैनल को कर ले सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को दबा दे, ताकि आपके पास हमारी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले।